JK24/7 के डिजिटल प्लेटफॉर्म में आपका खैर मकदम है। वस्ती ज़िला बड़गाम में रात के 11 बजे जो है कल वाक़ा हुआ, स्ट्रॉन्ग जो है विंड स्टॉर्म आया था, उसमें जो है कई मकानात के रूफटॉप उड़ गए और यहाँ पर हमने देखा छून, लखरीपोरा, बरसतू और बड़गाम गने महा में भी और कई जगहों पर जो है यहाँ पर जो नुकसानात हुए और कई जगहों पर जो है नुकसानात हुए और इसके मुतलिक हमें डिप्टी कमिश्नर बड़गाम से भी बात की। उन्होंने कहा कि मेरा जो अमला है वो बाहर आ चुका है और जगह जगह पर वो देख रहे हैं क्या नुकसान है और भरपूर जो है उनको मामलत की जाएगी। और यहाँ पर हम ज़िला बड़गाम में देख रहे हैं कि इतना तेज़ ये जो है पहली बार ऐसा आया है कि हर जगह जो है कोहराम मचा और हर जगह पर जो है रूफटॉप, कहीं पर मस्जिदों के जो है मीनार भी नीचे आ गए। काफ़ी ये ख़तरनाक विंड स्टॉर्म था जो कि पहले ही जो है मौसमियात जो महकमा है उन्होंने प्रेडिक्शन की थी और आने वाले वक्त में जो है क्या उनकी तरफ से और भी प्रेडिक्शन होगी आपको बताते रहेंगे। अब जुड़े रहें JK24/7 डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। पहली बार इतना विंड स्टॉर्म देखा है, इससे पहले मैंने कभी इतना विंड स्टॉर्म कुरान में सुना था कि कौम समूद इसी से हलाक हो गए, कि ये बिल्कुल एक चेतावनी है लोगों को कि देखो कि अल्लाह की कहर से डरो कि क्या हो रहा है। इसलिए कि मैंने इतना विंड स्टॉर्म ज़िंदगी में कभी नहीं देखा, कि मैंने सोचा था कि काश की क़यामत ही आ जाए, इतना विंड स्टॉर्म खतरनाक था। इसका पूरा डैमेज हो गया, छत भी पूरा, इनका फ्रिज भी, इनकी गाड़ी भी, इनका पीछे वाला दीवार भी, इनके शीशे भी, घर का जो सामान है वो बिल्कुल इनका डैमेज हो गया है। और नुकसान का वो खुद आएंगे, पटवारी वो खुद देखेंगे। रात शामस 10 बजे सह मंजर खौफजद सारी खोचान कंसे हेकान वुचित। पतः सह वाव तूफान कि वजह सतन गो अस मकानस पश वथित याव लगाने यथ बागस मज। यथ बागस गो वारिया नुकसान तह, कुलियन हुंद नुकसान तह गो, मेव तह पे पत्थर, पश तह गो फुल डैमेज। वह गुजारिश कर एडमिनिस्ट्रेशन यह कि रात पे वुनिक तान गो कह नजर योतन तान, कम अज कम तह यून हार्टिकल्चरस यून, तहसीलदारस यून, पटवरिस सह गए आसन वुनकन योतन वोतमुत, मगर अस निश वोत रात पे वुनिक तान कहीं। यह गुजारिश कर खास कर कि फख्र वारिया यमिस DC बड़गामस पे कि यह जाय जाय वातान, तो अस निश तन वुचन मंजर यतनसन जनाब मोहतरमो अस कोता नुकसान गो। यूत रात सह वाव तूफान अस होक कहीं करित, अस क्या हेको पत यम सात सुबह वथ पे वुच सुबह यह मंजर अख डैमेज अस बाग तो बे यह सा यह मकानस तह नुकसान। सारे जो हमारे फील्ड फंक्शनरीज हैं वो इस समय इसको असेस कर रहे हैं। एक बार असेसमेंट कंप्लीट होगी तो जो नेसेसरी रिकमेंडेशन होगी और जो नेसेसरी स्टेप्स होंगे वो एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से लिए जाएंगे। अलमारी तमाम चीज खत्म सोरे, टंकी नलक सो।